माँ कब आएगा? अभी आएगा। अरे बोलो ना माँ, कब आएगा? बोला ना, अभी आ जाएगा। ये ले, आ गया कुआं। अरे कुआं नहीं माँ, हमारे घर नल से जल कब आएगा? नल से जल? अरे गुड्डी, बहुत जल्दी आएगा पानी। संत रामपाल जी महाराज ने शुद्ध पेयजल सेवा अभियान की शुरुआत जो कर दी है, जो भी संत रामपाल जी महाराज से प्रार्थना करते हैं, उनकी पुकार गुरुजी जरूर सुनते हैं। सच? तुम्हारे मुंह में घी शक्कर। घी शक्कर नहीं माँ, स्वच्छ जल। वीडियो को पूरा देखने के लिए फैक्टफुल डिबेट्स यूट्यूब चैनल पर विजिट करें।